definition of objects. And what are objects? Objects are primarily these are primarily entities that have various attributes associated with them, and they have some specific behavior. Okay, so these are unique entities, and these unique entities have some attributes associated with them, and also some specific behavior. For example, we can consider cars as objects, and they have some specific attributes. For example, they are made by some specific company, they have a specific color, and then there are other attributes that one can associate with this object. And then they also have some specific behavior. And here, when we talk about such objects, we are primarily referring to their functions. So they have this clutch function, braking function, gearing function. All these are different types of functions which are associated with these objects, which we call cars. So cars would be a category of objects. Similarly, humans are also objects, and they have some specific attributes, they have some specific name, they have age, if they are working or non-working, if they are working, they have some salary associated with that, if they are doing business, they have some earning associated with that, and then they also have some behavioral aspects, and these behavioral aspects include, say for example, they can walk, they can sit, they can talk. Okay. So these are all different functions which these specific objects can perform. So I hope the concept of an object from real life is clear. Okay. And now, once you can define these objects, these objects can have some specific instances. For example, every one of you, including myself, is a specific instance of this particular object, which is called humans, right? And everyone has its own some specific. Yes, Hafsa. Sorry to interrupt, sir. मैंने सिर्फ पूछना था कि are you sharing your screen? जी, I'll just do it in a while. Okay, so when I slide the slideshow, I'm just giving the background. So once I'll complete this background, I'll just start doing that. ठीक है जी? चलो, thank you. Okay, no problem. Okay, so so similarly in cars, you have say various instances of these cars. Okay, so the car that you own is a specific instance of this of object cars. The car that I own is also a specific instance of that. Okay, it has some unique attributes or features, and then some specific functions. Okay, so the same concept is applied in C++ for programming. Okay, and there are like ways in which you can represent these various objects, okay, in programming. Okay, in programming,
how these objects are represented and what is the concept of an object in programming. So I'll just give you a very simple example. Let's suppose that you want to define a point in a 2D space. If you have to define a point in 2D space, then obviously, what are the attributes that you have to define in that particular case? ठीक है, कौन से attributes हैं जो कि आप define करना चाहेंगे? Anyone? For a point. Okay, yes. So you have coordinates here, and okay, origin is also there, and origin can also be represented as coordinates, right? So you have coordinates in 2D space. You have coordinates, x coordinate and y coordinate. So in order to define a point, you have to define these two things. You have to define the x coordinate and the y coordinate, right? So in programming, I'll say that points could represent an object, and its x and y coordinates are representing its feature. Okay. Right, so that is how the concept of these objects from real life is borrowed and is brought into programming, and we'll see that what is the advantage of that. Okay, similarly, the names of a person that could also be defined as objects. Okay, and what would be the features of this object? Anyone? Yeah, so you are right, Naima. So you have the first name, you have the surname, you also have the middle name. So all these are representing what? These are representing some of the features of this particular object. Okay. Right, so as I discussed earlier, that whenever you define an object, you have to define its features, and you also can define some of the functions or behavior of these features. So can you suggest a behavior associated with or a function associated with a point object? Can you think of, okay, it's singular, okay, it exists in a place, translation, okay, distance from the origin, right? So it's path, vector, all that. Yeah, so you are right. So all these are different types of functions. For example, if you have got a point, the point could translate. So translation of a point, that means that you can actually change the coordinates of that point, and it moves from one place from one coordinate point to another coordinate point. Okay, so that is something which is which can be represented as a function of this particular object, right? So you can print a point also. Like when you have got a point here, you can also print that point. So print is also a function that you can associate it, that you can associate with points, right? You can take a number and you can take a point, you can rotate that point, and for rotation, for defining rotation of a point and for defining translation of a point, you can write down some specific functions. Okay, so you can say that, okay, this is my starting point. Okay, translate through this much distance in x-axis and translate through this much distance in y-axis. So this is something for which you can write down a separate function or a program, and then associate that with this object, which is point. Similarly, translation, right? Distance from the origin. So you can always find distance from the origin. And for that, you can write down a function.
So you can write down a function and then associate that function with this object. This is how you define say functions, or you can define objects. So let me just recap. You have objects in programming. You can define objects in programming, and then you can assign these objects some features, and you can also define some functions associated with these objects. So once you have done that, then you can declare, or you can initiate, or you can define certain instances of these objects, right? So the instances of such objects can also be defined. Okay, a point with x coordinates 2 and y coordinates 3 is an instance of an object point. Okay, so how do we do all this stuff, and what is the need of doing this? Okay, so we'll come to that point later on, that why these objects are defined. But initially what you can do is that there are three things that you can do and that you have to do in order to define objects in any program. The first thing is to write down the definition of the object. That's the first thing. The second thing is that you can define, after defining an object, you can define an instance of that object. And the third thing is that once you have defined the instance of that object, you can primarily initialize that object. Okay, so I'll just show you that how this can happen. So one way of defining, okay, so while I'm doing this discussion, if you have any point, you can raise your hand, you can write down in the comment box, you can also unmute yourself and ask a question. I mean, you can do that, you can interrupt me at any point, right? Okay, so one way of defining these objects, and we'll come to another way of defining objects later on, which is called classes. Here we are using a less powerful sort of representation for defining objects, which is called defining objects through structs. Okay, so structs is primarily a way of defining objects in C++. Right? So is everybody on board on this? Is there any confusion so far? Sir, can you please go over instance? What are the instances of an object? For example, I'll just recap. For example, if you are defining humans as objects, then say for example, Shahid, Talal, Ahsan, Aisha, all these are instances of objects. Okay, so in other words, a set of all instances, which is a set of all humans, would be considered as an object. So you can define that as a set having collective properties, and then an instance would be a specific presence of an entity that has the same properties as the properties defined in the object. Okay, so for example, in case of cars could be considered as objects, but then you have Toyota, its specific model, its specific color. For example, the WIDS as one of the examples. So a WIDS owned by someone would be an instance of that object, which is cars. Right? Is this clear? Yes. Okay. Right. So the way you define this is in case of programming is through structs or through classes. The objects can be defined through
through defining a class. Okay. And we'll come to the differences between these two different ways of defining objects and defining structs. So we'll start with structs. So structs is primarily a keyword. Struct is a keyword that is used here, or is a reserve word that is used for defining objects. So whenever you use this word, you are in fact defining objects. So let's just see here. Right. Okay, I'll just share. Something went wrong here, so just bear with me. I'll just open the screen sharing has actually stopped, so I'll just try to. Right. Okay, so I'll start sharing the screen again. Right, I hope you can see this. Right. So is this visible, G? Okay, so coming back to our discussion, let's say if I want to declare or if I want to define define an object, I can use this keyword which is called struct here. So here, this is a piece of code that is helping us in defining an object. Okay, so point is an object here, right? And point is an object that has got two coordinates, so int x and int y. These are the two features that are associated with this object point. So I've just shown you the syntax in which point can be defined, and point has got two features. Features primarily refer to the associated variables. Okay, so you can see features as associated variables with this object point. So as discussed earlier, point jo hai wo usme अगर 2D पॉइंट है तो x और y कोऑर्डिनेट्स उसके अंदर होंगे, तो दैट मींस कि एक वेरिएबल आपने डिफाइन कर दिया जो कि उसके x कोऑर्डिनेट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, और दूसरा वेरिएबल आपने डिफाइन कर लिया जो कि उसके y कोऑर्डिनेट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है. सो देयर आर टू वेरिएबल्स. दीस वेरिएबल्स कैन बी कंसीडर्ड एज फीचर्स. यस, पॉइंट इज द ऑब्जेक्ट जहां से. So point is an object. Why? क्योंकि उसके साथ multiple variables associated हैं या multiple features associated हैं. That's why we call it a point. Okay. Okay. Let me just see. Okay. So this is how you can actually define an object, right? So this object
consists of only two variables. We haven't defined any functionality yet for this particular object. ठीक है, इसकी कोई functionality okay. So this is the way the declaration is done. Okay, so there are a few comments here. I'll just go through these comments and try to answer these comments. So x and y are the instances here. Okay, nahi Hamza, x and y are not instances of point. X and y are the features of a point, the things that define a point. ठीक है, इंस्टेंस पॉइंट का वो होगा जो कि एक स्पेसिफिक पॉइंट होगा जिसमें एक्स और वाई दोनों मौजूद होंगे. ठीक है, सो इट्स नॉट एन इंस्टेंस. एक्स इज नॉट एन इंस्टेंस, वाई इज आल्सो नॉट एन इंस्टेंस. एक्स एंड वाई आर दोज फीचर्स और दोज वेरिएबल्स दैट डिफाइन पॉइंट और एन ऑब्जेक्ट. ठीक है, सो दैट शुड बी क्लियर. So do we need to use a semicolon after the last curly bracket? Yes, the I guess you are referring to this these. Yes, you have to write down these. Okay, so is there a semicolon? Yes, there is a semicolon at the end. What's the library for struct in CCP? Okay, primarily in order to define, you can there is no specific inclusion that you have to do here. When you are defining a struct, you can straight away use this keyword here, okay, without including any specific library for this. The standard jo include jo aap libraries include karte hain wo use karte hain. So, इसमें कोई स्पेसिफिक उस तरह से रिक्वायरमेंट नहीं है. ठीक है जी, अच्छा, सो लेट्स जस्ट मूव ऑन. सो हियर आई हैव डिफाइंड एन ऑब्जेक्ट, राइट? द ऑब्जेक्ट इज, एज आई टोल्ड यू, ऑब्जेक्ट कंसिस्ट ऑफ फंक्शंस एंड फीचर्स. सो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट डिफाइन किया गया है, पॉइंट, और उसके दो फीचर्स हैं. और फीचर्स को प्रोग्रामिंग कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो फीचर्स आर प्राइमरीली वेरिएबल्स दैट डिफाइन अ पॉइंट और एन ऑब्जेक्ट. तो यहाँ पे पॉइंट को डिफाइन करने के लिए आपको एक्स कोऑर्डिनेट चाहिए और वाई कोऑर्डिनेट चाहिए. तो हमने दो वेरिएबल्स डिफाइन कर लिए, एक्स एंड वाई. दे विल बी बेसिकली द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट. तो इन कोऑर्डिनेट्स के बगैर पॉइंट की डेफिनेशन कंप्लीट नहीं है. ठीक है, तो इसलिए दीज आर द फीचर्स एक्स एंड वाई, and then point is the object. Yes, you have to declare this in your declaration part of the code. Aap apne declaration part mein define kar sakte hain, main mein bhi define kar sakte hain. Declaration part jo aapka code ka hai, jahan pe aap declare karte hain variables aur dusri global variables ya dusre variables, aap wahan pe bhi isko define kar sakte hain. We'll see with the help of a simple program. Here, no, these variables may be of different types. एक question ये है हसन का के can so instant यहाँ पे I mean they are of the same type, they are of integer, but it's not necessary. ठीक है, यहाँ पे एक आपका, अब क्योंकि वो point है और दोनों को हमने integer define कर दिया. अगर मैं यहाँ पे let's say एक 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 ऑब्जेक्ट कार डिफाइन करता हूँ, तो कार के लिए तो मुझे उसका कलर डिफाइन करना है और कलर के लिए मुझे कोई टेक्स्ट लिखना होगा. ठीक है, अगर उसकी मैंने प्राइस डिफाइन करनी है तो दैट प्राइस वुड बी एन इंटीजर. सो स्ट्रक्ट के अंदर या ऑब्जेक्ट की जो डिफरेंट वेरिएबल्स जो उसको डिफाइन कर रहे हैं, दे कुड बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स. ठीक है, वो स्ट्रिंग्स भी हो सकते हैं, वो इंटीजर्स भी हो सकते हैं, वो डबल भी हो सकते हैं. इट कुड बी अ मिक्स. उन दोनों, उन मल्टीपल फीचर्स का सेम होना जरूरी नहीं है, राइट? ओके, सो यू लर्न कि इसको आपने कैसे डिफाइन करना है. फर्स्ट ऑफ ऑल जस्ट फोकस ऑन द डिक्लेरेशन एंड द अदर एस्पेक्ट्स. जो आपने क्वेश्चन पूछा है कि ये आपको, आपने इसे डिफाइन किधर करना है, मेन में करना है या आउटसाइड करना है, यू कैन डिफाइन इट आउटसाइड
the main function, jahan pe maine bataya, jahan pe declarations ki zarurat hai, you can define it also inside. Theek hai ji. Okay, so this is a very simple definition of an object. Let's move on. Yahan pe what I have done is, so what was the name of the object that we defined? The name of the object that we have defined is point. ठीक है, सो नाउ पॉइंट बिकम्स अ कीवर्ड हियर. ठीक है, तो स्ट्रक्ट इज अ कीवर्ड दैट डिफाइंस एन ऑब्जेक्ट. राइट, स्ट्रक्ट इज अ कीवर्ड दैट डिफाइंस एन ऑब्जेक्ट एंड द ऑब्जेक्ट हियर इज पॉइंट एंड पॉइंट हैज गॉट टू फीचर्स और टू वेरिएबल्स एसोसिएटेड विद इट. राइट, देयर आर टू वेरिएबल्स एसोसिएटेड विद दिस पॉइंट. नाउ लेट्स यूज दिस ऑब्जेक्ट पॉइंट टू डिफाइन एन इंस्टेंस of point. Okay, so here is a line which says point first. So yahan pe if you look at this point becomes this point here is referring to that definition, struct definition jisme humne point ko define kiya hua already. So what is point? Point is an object. And what is first? First is an instance of point. That means that this could be the first point on your graph, let's say. ठीक है, और जब मैंने इसका एक instance define कर दिया first, that means के point के कितने variables associated थे? दो variables उसके साथ associated थे, x और y. So point को use करते हुए मैंने एक instance first define किया. अब first के साथ भी उतने ही variables associated होंगे जितने points के साथ variables associated. So point is the definition of an object. ठीक है, फर्स्ट इज एन इंस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट. ठीक है, इंस्टेंस ऑफ एन ऑब्जेक्ट मतलब यहाँ पे मैं अपना पहला पॉइंट डिफाइन कर सकता हूँ. सिमिलरली आई कैन हैव अनदर से डेक्लरेशन वेयर आई कैन से पॉइंट सेकंड. ओके, आई कैन आल्सो से दिस पॉइंट सेकंड. पॉइंट सेकंड, व्हाट वुड पॉइंट सेकंड मीन? पॉइंट सेकेंड वुड मीन के दिस इज द सेकेंड पॉइंट दैट आई हैव डिफाइंड. और सेकेंड पॉइंट जो है दिस वुड ऑल्सो हैव वेरिएबल्स एसोसिएटेड विद देम एज एक्स एंड वेरिएबल एसोसिएटेड विद देम एज वाई. और यहाँ पे भी फर्स्ट के साथ भी एक्स एसोसिएटेड होगा. राइट, और इसके साथ भी वाई एसोसिएटेड. ठीक है, एंड दीज एक्स एंड वाईज विल बी डिफरेंट. आई मीन फर्स्ट का जो एक्स एंड वाई है दिस वुड बी डिफरेंट. सेकेंड का जो एक्स एंड वाई है दैट विल बी डिफरेंट. सो डोंट गेट कंफ्यूज विद दिस कि मैं इसके लिए भी एक्स यूज कर रहा हूँ और इसके लिए भी एक्स यूज कर रहा हूँ और इसके लिए भी वाई है और इसके लिए भी वाई है. द वाई एसोसिएटेड विद पॉइंट फर्स्ट इज डिफरेंट एंड वाई एसोसिएटेड विद पॉइंट सेकेंड इज डिफरेंट. सो वील डिफाइन डिफरेंट एक्स एंड वाई. ओके, वील ओके, सो वॉट वील डू हेयर इज कि हम फर्स्ट के जो एक्स एंड वाई हैं उसको हम इनिशियलाइज करेंगे और फिर सेकंड के एक्स एंड वाई को इनिशियलाइज करेंगे. ठीक है, और उसको एक स्पेसिफिक तरीके के साथ आपने उसको इनिशियलाइज करना. अच्छा, कैन वी नेम दीज इंस्टेंसेस एनीथिंग वी वांट और डू वी हैव टू यूज? नो नो, यू कैन यूज एनीथिंग यू वॉन्ट. ओके, सो आप इसको फर्स्ट सेकेंड कहने की जरूरत नहीं है. आई मीन पॉइंट के लिए आप ये भी कह सकते हैं. You can use any. You can say that okay, point P. Okay, so I can write down here. So I have this point here. So point is primarily the object. Sorry, the object that I have defined here. So I can say that okay, point P. So point P here defines what? Point P here defines a new instance of point. ठीक है, अब इस पी के साथ भी एक्स एसोसिएटेड होगा और इस पी के साथ वाई भी एसोसिएटेड होगा. राइट, सो दोनों के साथ जो पॉइंट एसोसिएटेड जो पी के साथ भी एक्स एंड वाई एसोसिएटेड होंगे. दैट मींस के पी को अगर आपने कंप्लीटली डिफाइन करना है, डेफिनेशन तो उसकी वही है जो कि पॉइंट की डेफिनेशन है. पी की डेफिनेशन वही है जो पॉइंट की डेफिनेशन है. ठीक है, लेकिन अब पी को आप इनिशियलाइज कर सकते. राइट, अब पी को आपने इनिशियलाइज करना. इसी तरह अगर मैंने फर्स्ट डिफाइन किया तो फर्स्ट को मैंने इनिशियलाइज करना पड़ेगा और सेकंड को इनिशियलाइज करना. इसी तरह जितने भी मैं पॉइंट के इंस्टेंसेस डिफाइन करता जाऊंगा हर एक को मुझे इनिशियलाइज करना पड़ेगा. ठीक है, सो आई कैन ऑल्सो
let's say one another way of defining multiple instances of point would be that I'll say that P, okay, and here I can write down, let's say A, B. So A, B here is again an instance of point. तो ए बी के साथ भी जो है वो एक एक्स आपको इनिशियलाइज करना पड़ेगा, वेरिएबल एसोसिएटेड होगा और एक वेरिएबल वाई एसोसिएटेड होगा. वाई बिकॉज इन द डेफिनेशन ऑफ पॉइंट आपने पॉइंट के साथ दो वेरिएबल्स एसोसिएटेड एसोसिएट करेंगे. जितने भी इंस्टेंसेस आप पॉइंट के डिफाइन करेंगे हर इंस्टेंस के साथ वही दो वेरिएबल्स. वेल जो आपका है एक क्वेश्चन जो आया वो ये है कि इज इट लाइक फंक्शंस, ऑब्जेक्ट्स आर जस्ट लाइक फंक्शंस हैविंग डिफाइंड नंबर ऑफ वेरिएबल्स बट डिफरेंट वैल्यूज. नहीं, थोड़ा सा ये डिफरेंट है क्योंकि फंक्शन जो है ना वो कोई एक्ट परफॉर्म कर रहा है, कोई वो प्राइमरली आप कोई बिहेवियर है जिसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं फंक्शन के थ्रू. ठीक है, जैसे आपने स्क्वायर रूट निकालना है या डिस्टेंस निकालना है. जब आप ऑब्जेक्ट डिफाइन करते हैं ना तो वो खुद से कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा, वो सिर्फ डेफिनेशन बता रहा है आप. ठीक है, तो फंक्शंस को इसके साथ आप कंफ्यूज ना करें. फंक्शंस जो है ना दे आर सेपरेट, राइट. तो फंक्शंस पे हम बाद में आते हैं. तो आई होप दिस इज क्लियर जी. अगर इसमें कोई कंफ्यूजन है, आई एम गोइंग स्लोली बिकॉज दिस इज समथिंग विच इज रिलेटिवली अ न्यूअर कॉन्सेप्ट, सो आई एम गोइंग स्लोली हियर. जी अस्का ने पूछा कि विद पॉइंट कैन वी से दैट वी आर मेकिंग आवर ओन डेटा टाइप इन अवर, यस आई मीन यू कैन से दैट. ठीक है, सो यू कैन इन अ वे से दैट. सो दिस इज अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ यूजर डिफाइंड डेटा टाइप दैट यू आर एक्चुअली डिफाइनिंग. Okay, so is this thing clear? So all of you are on along with me at this point. Okay, right. So what you have the concept of an object from real life. You can use that concept of real life of objects and define objects, and definition of objects is done like here we are doing it using struct. So you have defined it as a struct. ठीक है, सो इंस्टेड ऑफ नाउ वील नॉट, आई मीन वी मे नॉट यूज और वी कैन यूज टर्मिनोलॉजी अ स्ट्रक्ट. सो वी कैन से दैट पॉइंट इज एक्चुअली अ स्ट्रक्ट. ठीक है, सो पॉइंट इज एक्चुअली अ स्ट्रक्ट इंस्टेड ऑफ सेइंग के पॉइंट इज एन ऑब्जेक्ट. सो वी कैन से दैट पॉइंट इज अ स्ट्रक्ट. सो दैट मीन्स के वी आर एक्सपेक्टिंग सम फीचर्स और सम वेरिएबल एसोसिएटेड विद दिस स्ट्रक्ट पॉइंट. और नीचे हमने यहाँ पे दो वेरिएबल्स डिफाइन कर दिए और फिर एक इंस्टेंस डिफाइन किया है स्ट्रक्ट का. वो इंस्टेंस ऑफ द स्ट्रक्ट इज व्हाट, दैट इंस्टेंस ऑफ अ स्ट्रक्ट इज अ स्पेसिफिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट और ऑफ दैट स्ट्रक्ट. द वे यू एक्चुअली रिप्रेजेंट दैट इज गिवन हियर. यहाँ पे हमने एक इंस्टेंस फर्स्ट डिफाइन किया है. यू कैन नेम एनीथिंग हियर. इस फर्स्ट की जगह यू कैन पुट एनीथिंग हियर. ठीक है, सो दैट वुड जनरेट एन ऑब्जेक्ट. So there are, these are the two things that we have covered. So teesri cheez jo maine aapko batayi thi wo ye thi ki you have to initialize these variables for different instances. Jaise first point to hai lekin uske coordinates kya hain, to unke coordinates ko define karne ke liye dot notation aap use karte hain. To first dot x would mean ke I'm talking about that x jo ke first ke sath associated hai, uski value 2 hai. Aur first dot y ka matlab kya hai ki I'm talking about that y which is associated with first और उसकी वैल्यू 9 है. सो सिमिलरली अगर आपने पॉइंट सेकंड डिफाइन किया हुआ है तो हियर वी विल राइट डाउन सेकंड डॉट एक्स और उसकी कोई वैल्यू पुट कर देंगे और सेकंड डॉट वाई और उसकी कोई वैल्यू पुट कर देंगे. तो व्हाट वुड दैट मीन दैट आई एम रेफरिंग टू दैट एक्स व्हिच इज एसोसिएटेड विद एन इंस्टेंस ऑफ पॉइंट व्हिच इज कॉल्ड सेकंड. सो सेकंड डॉट वाई वुड मीन दैट आई एम टॉकिंग अबाउट दैट वाई व्हिच इज एसोसिएटेड विद विद एन ऑब्जेक्ट पॉइंट हैविंग एन इंस्टेंस सेकंड. ठीक है जी. So this is how you can initialize these variables for every instance. So first dot x is referring to instance x. So instance first ka y and instance first ka x.
सो उसकी वैल्यूज आपके पास 2 और 9 आ गई हैं. सो दीज आर द 3 डिफरेंट थिंग्स दैट यू हैव एक्चुअली डन एंड देन यू कैन यूज देम इन योर प्रोग्राम वेयर एवर यू वॉन्ट टू यूज दीज इन योर प्रोग्राम. सो फॉर एग्जाम्पल इफ आई वॉन्ट टू प्रिंट दीज वैल्यूज, ठीक है, इफ आई वॉन्ट टू प्लेस दीज वैल्यूज से print these values on the screen, theek hai, okay, so in that case what I can do is that I can simply use the cout statement. You know what cout statement is. So the value of x is first dot x would mean ke ye yahan pe x ki wo value print karega jo first ke sath associated hai, aur niche wali line y की वो वैल्यू प्रिंट करेगी जो कि फर्स्ट के साथ एसोसिएटेड है. अगर मैंने एक से ज्यादा वेरिएबल्स डिफाइन कर दिए हैं, सॉरी इंस्टेंसेस डिफाइन कर दिए हैं पॉइंट के, तो यहाँ पे मैं फर्स्ट की जगह वो यूज कर लूंगा. फॉर एग्जांपल अगर मैंने सेकंड डिफाइन किया तो सेकंड डॉट वाई सेकंड डॉट एक्स जो है वो इंस्टेंस सेकंड के साथ जो एक्स और वाई की वैल्यू मैंने एसोसिएट की है वो उसको प्रिंट कर दे, ठीक है. ओके जी, मारूर का क्वेश्चन ये है कि हाउ आर स्ट्रक्ट डिफरेंट फ्रॉम क्लासेस. ओके, सो वी डिस्कस दिस व्हेन वी विल बी डिस्कसिंग क्लासेस, ठीक है, तो उस वक्त आपको मैं बताऊंगा कि ये कैसे डिफरेंट है उससे. सो व्हाट इफ वी इनिशियलाइज एक्स बट नॉट वाई, विल इट गिव एन एरर? अच्छा जी, ओके, so it will not give you an error, लेकिन होगा ये कि जब आप किसी चीज को इनिशियलाइज नहीं करते तो उसमें जंक वैल्यू आ जाती है, ठीक है, तो यू विल स्टार्ट विद अ जंक वैल्यू, उसमें कोई जंक वैल्यू आ जाएगी, और इफ यू विल नॉट इनिशियलाइज इट एंड यू विल यूज दैट तो वो जंक वैल्यू प्रोसेस हो जाएगी, ठीक है, तो अनलेस यू ओवरराइड दैट जंक वैल्यू द प्रोग्राम विल रन फाइन. लेकिन आपके पास फर्स्ट के लिए मैं उसे इनिशियलाइज नहीं करता, फर्स्ट डॉट एक्स को मैं इनिशियलाइज नहीं करता, ठीक है, टू तो उसके अंदर कोई जंक वैल्यू पड़ी होगी, ठीक जी. मास आपको क्वेश्चन, सर आपने जो फर्स्ट की एक्स और वाई के लिए वैल्यूज रखी, लेकिन जो पॉइंट सेल्फ स्ट्रक्ट जो था पॉइंट हमने डिफाइन किया, पॉइंट के एक्स और वाई रखें उसके लिए कोई वैल्यू नहीं होगी? नहीं, पॉइंट के लिए वैल्यू हम रखेंगे नहीं, क्योंकि हमने हमेशा वैल्यू जो है ना एक ऑब्जेक्ट का इंस्टेंस डिफाइन करना है और फिर वैल्यूज रखनी है. हम डेफिनेशन में डायरेक्ट वैल्यू नहीं रख सकते, क्योंकि पॉइंट वुड पॉइंट इज अ जनरल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल पॉइंट्स, ठीक है, तो वहां कौन सी वैल्यू रखेंगे, ठीक है, वहां वैल्यू नहीं रख सकते, क्योंकि दैट वुड रिप्रेजेंट लेट्स से कलेक्शन ऑफ ऑल पॉइंट्स, ठीक है. ये ऐसी बात है कि जैसे मैंने बता दिया कि ह्यूमंस के केस में मैंने इंडिविजुअल्स का एक मैंने बना दिया, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमंस का मैंने एक स्ट्रक्चर डिफाइन कर दिया, दैट वुड इनकम्पस ऑल ह्यूमंस, उसमें किसका नाम रखूंगा, आपका नाम रखूं या मैं अपना नाम रखूं या मैं आयशा किसका नाम रखूं मैं वहां पे, ठीक है, अब्दुल्ला होगा, नवीद होगा, कौन होगा वहां पे. तो जब मैं डिफाइन कर रहा हूँ ना ऑब्जेक्ट का, उस वक्त मैं जनरल डेफिनेशन दे रहा हूँ, ठीक है, तो स्पेसिफिक डेफिनेशन उसके इंस्टेंस में आएगी, इसलिए इंस्टेंस की वैल्यूज को इनिशियलाइज आप करेंगे, जनरल डेफिनेशन को इनिशियलाइज नहीं करेंगे, ठीक है ना. जैसे मैंने अगर एज ऐड करनी है ना, तो किसी बंदे की एज होगी ना, मैं सबकी एज तो नहीं ऐड कर सकता, नहीं जी. कायम आप यू आर राइट, इट्स अ टाइप ऑफ यूजर डिफाइंड वेरिएबल, ठीक है, बट इट्स अ कॉम्प्लेक्स वेरिएबल. कॉम्प्लेक्स वेरिएबल का मतलब ये है कि वो एक हाइब्रिड वेरिएबल है, वेरिएबल दैट कंटेन्स मेनी अदर वेरिएबल्स इन इट, ठीक है, तो द कॉन्सेप्ट इज सिमिलर टू दैट, यू आर राइट. अच्छा, एक क्वेश्चन ये था, अच्छा वाइज का क्वेश्चन ये था कि जी कैन वी मेक इट पब्लिक और प्राइवेट. यस, वील कम टू दिस डिस्कशन लेटर ऑन कि पब्लिक प्राइवेट ये आप कर सकते हैं. पब्लिक ये कि इट्स एक्सेसिबल फ्रॉम एनी बाय एनीवन, और प्राइवेट है कि इट्स नॉट एक्सेसिबल. यस, यू कैन डू दैट, वील कम टू दैट लेटर ऑन. वाइज जस्ट होल्ड ऑन टू योर क्वेश्चन, मे बी इन आवर फ्यूचर लेक्चर्स वील कवर दिस. बट what about constant values, can we initialize this in the definition? Yes, you can do that, theek hai, aap usko kar sakte hain, initialize bhi kar sakte hain. multi dimensional variables question mark. ab ye if you can elaborate on this comment ki aap isse kya
क्या कहना चाह रहे हैं शिव जी, तो आई कैन आंसर दिस. अच्छा राइट, सो एज आई टोल्ड यू, आप अनम्यूट करके यू कैन ऑल्सो लाइक आस्क क्वेश्चन. ओके, सो दीज आर द थ्री, दीज आर द थ्री थिंग्स जिसके जो के आपको डिफाइन करनी पड़ेंगी. अच्छा, इसमें कैन यू सी अ प्रॉब्लम हियर. लेट्स से कि मैंने क्या किया, मैंने एक ऑब्जेक्ट डिफाइन कर दी, मैंने उसके 50 इंस्टेंसेस डिफाइन कर दी, ठीक है, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4 up to 50, और फिर मैं उनको डिस्प्ले करना चाहता हूँ या उनको मैं प्रिंट करवाना चाहता हूँ, ठीक है. तो प्रिंट के लिए तो मैंने आपको ये बताया कि आपने प्रिंट के लिए क्या करना है. प्रिंट के लिए आपने ये दो स्टेटमेंट्स यूज करनी है, आपने एक्स वैल्यू प्रिंट करवा दें और वाई वैल्यू प्रिंट करवा दें, ठीक है. अब मेरे पास 50 डिफरेंट इंस्टेंसेस हैं और मैं 50 की 50 वैल्यूज को प्रिंट करवाना चाह रहा हूँ, राइट. सो हाउ मेनी स्टेटमेंट्स डू आई नीड टू राइट इन दैट केस इफ आई हैव गॉट 50 इंस्टेंसेस ऑफ पॉइंट, तो मुझे 100 स्टेटमेंट्स लिखनी पड़ेंगी, राइट. नाउ दैट्स प्रॉब्लमैटिक, दैट्स अ बिग प्रॉब्लम, क्योंकि अगर मैं 100 स्टेटमेंट्स में लिखता हूं तो 100 स्टेटमेंट्स तो बहुत ज्यादा है ना, राइट. सो क्या इसका कोई आसान तरीका नहीं हो सकता? सो कैन एनीवन सजेस्ट अ वे आउट ऑफ दिस, कि इसको आसान. अच्छा, लूप्स के लिए भी जो है वो आप एडिट कॉम्प्लेक्सिटी आप डिफाइन करेंगे, आप इरे डिफाइन कर लें. हाँ, माज ने जो बात की है दैट इज मोर क्लोजर टू द आंसर व्हिच सेज दैट यू कैन डिफाइन अ फंक्शन. तो फंक्शन तो ऑलरेडी, लेट्स से कि फंक्शन मैं एक डिफाइन कर लेता हूँ, तो फिर उस फंक्शन को मैं करूँगा क्या, यानी कैसे डिफाइन करूँगा. तो जैसे मैंने आपको इफ यू रिमेम्बर तो मैंने ये कहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है ना उसके दो पार्ट्स हैं, दो चीज़ें जो उसमें होती हैं. एक चीज़ जो होती है वो इज द सेट ऑफ फीचर्स जो कि वेरिएबल्स हैं, और दूसरा जो है वो बिहेवियर है, फंक्शंस. तो हर ऑब्जेक्ट के साथ मैं फंक्शंस भी डिफाइन कर सकता जो कि उस स्पेसिफिक फंक्शन या उस स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के लिए स्पेसिफिक होंगे, ठीक है. फॉर एग्जांपल, मैं यहाँ पे प्रिंट का एक जो है वो फंक्शन डिफाइन कर सकता. सो लेट्स से दिस इज अ फंक्शन दैट डिफाइंस और दैट प्रिंट्स वेरिएबल्स, ठीक है. तो एक मैंने फंक्शन डिफाइन कर दिया प्रिंट, और जिसमें प्रिंटिंग द पॉइंट्स इज द स्टेटमेंट दैट कम्स इन, और उसके बाद वो एक्स को प्रिंट कर रहा है और फिर वाई को प्रिंट कर रहा है. ये फंक्शन तो मैंने कर दिया, लेकिन इस फंक्शन को अब ये कौन सा एक्स और वाई प्रिंट करेगा? ये इसको हमने यूज करना है वो एक्स एंड वाई प्रिंट करने के लिए जो के ऑब्जेक्ट के साथ एसोसिएटेड. सो बिफोर आई मूव ऑन, जी ईशा. सर, मुझे ये पूछना था कि could you please explain the scope of the variables जो आपने structures के अंदर declare किए हैं? Because it's pretty unclear ki how do you, what's the scope of them? Okay. Wo aap dusre function mein kaise use karenge? Okay. So scope of the functions, your scope of the construct jo hai na, struct jo hai, we'll define it, jo ke ek earlier question aaya tha na, ki jisme wo accessibility unki kya hai, aap kahan se usko access kar sakte hain. तो एज लॉन्ग एज यू यूज द डॉट ऑपरेटर, जो कि हमने फर्स्ट डॉट एक्स और फर्स्ट डॉट वाई यूज किया था, तो दे एट प्रेजेंट आर पब्लिक. दैट मीन्स कि आप प्रोग्राम में किसी भी जगह पे उनको कॉल कर सकते हैं और उनको आप यूज कर सकते हैं, ठीक है. सो एट प्रेजेंट द स्कोप इज ग्लोबल, ठीक है. सो दैट दे कैन बी यूज एनीवेयर, राइट. लेकिन आप उसके स्कोप को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं. तो एट प्रेजेंट यू कंसिडर दैट इट्स विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, द स्कोप इज विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन एट प्रेजेंट, राइट. बट वील कम टू दिस पॉइंट, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड वील डिस्कस दिस वंस वी गो ओवर दिस डिस्कशन, कंप्लीट दिस डिस्कशन. अच्छा, तो कमिंग बैक टू आवर फंक्शन विच इज प्रिंट. अब इस ये प्रिंट जो है ना, ये कौन सा एक्स और वाई प्रिंट करेगा? ये एक्स और वाई वो प्रिंट करना चाहिए जो कि स्ट्रक्ट में आपने डिफाइन किया है, जो कि पॉइंट ऑब्जेक्ट में डिफाइन किया है, राइट. सो पॉइंट ऑब्जेक्ट में डिफाइन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इस फंक्शन को
पॉइंट के साथ एसोसिएट करना पड़ेगा, राइट? सो वन वे ऑफ एसोसिएटिंग दिस फंक्शन विद द स्ट्रक्ट पॉइंट इज कि आप स्ट्रक्ट की जो डेफिनेशन, पॉइंट की जो डेफिनेशन है, उसके अंदर ही फंक्शन को डिफाइन कर। तो जैसे यहां पे अगर आप देखें, तो अब हमने पहली दफा क्या किया था, पहली दफा हमने ये किया था कि हमने एक्स डिफाइन किया था और वाई डिफाइन किया था। ये तो दो वेरिएबल्स आ गए जो कि पॉइंट को डिफाइन कर रहे हैं। लेकिन अब हमने क्या किया है, हमने उसी डेफिनेशन के अंदर, उसी डेफिनेशन के अंदर ऑफ पॉइंट की डेफिनेशन के अंदर हमने एक फंक्शन भी डिफाइन कर दिया है पॉइंट प्रिंट, और स्ट्रक्ट की डेफिनेशन यहां पे खत्म हो रही है, ठीक है? यहां से शुरू हो रही है ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन और यहां पे खत्म हो रही है। इसका मतलब विदन द डेफिनेशन ऑफ दिस ऑब्जेक्ट, विदन द डेफिनेशन ऑफ दिस ऑब्जेक्ट आपने एक फंक्शन भी इसके साथ एसोसिएट कर दिया है, इस ऑब्जेक्ट के साथ, राइट? सो यू हैव एसोसिएटेड अ फंक्शन एसोसिएटेड विद दिस ऑब्जेक्ट। Okay, so here you have the features for an object, and here you have a function for this object point, right? Acha, ab I hope this is clear. So definition of the object ke andar aapne variables bhi define kar diye aur aap function bhi define kar sakte. Acha, agar is print function ko main कॉल करना चाहता हूं, इस प्रिंट फंक्शन को मैं कॉल करना चाहता हूं, तो आई कांट डायरेक्टली कॉल दिस, ठीक है? आई हैव टू कॉल इट थ्रू इट्स इंस्टेंस, ठीक है? अच्छा, आई जस्ट मेक इट क्लियर, फर्स्ट अंडरस्टैंड दिस स्ट्रक्चर और फिर हम उसको देखते हैं कि इसको आपने मेन प्रोग्राम में कहां पे डिफाइन करना है। जस्ट होल्ड ऑन टू दिस पॉइंट के, ये आपने इनसाइड द मेन फंक्शन करना है या आउटसाइड। अभी मैंने पूरा प्रोग्राम नहीं दिखाया, अभी जस्ट ट्राइंग टू एम्फसाइज ऑन द डेफिनेशन, द डिक्लेरेशन एंड इंस्टेंस जनरेशन एंड कॉल ऑफ दोज पॉइंट्स। तो हम इसको मेन प्रोग्राम में देखते हैं अभी कि कहाँ पे आपने इसको करना है, राइट? सो अब पॉइंट के साथ आपके एक्स और वाई एसोसिएटेड भी हैं और एक एक फंक्शन प्रिंट भी एसोसिएटेड है। अगर मैं सिंपल प्रिंट फंक्शन किसी वेरिएबल के साथ अगर यूज करता हूं, तो वो ये फंक्शन कॉल नहीं करेगा। ये फंक्शन उसी वक्त कॉल होगा जिसमें ये दो लाइंस एग्जीक्यूट होगी, व्हेन आई विल कॉल इट थ्रू एन इंस्टेंस ऑफ पॉइंट, राइट? सो आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर। क्या विदन दिस डेफिनेशन ऑफ द स्ट्रक्चर आप फंक्शन भी डिफाइन कर सकते हैं? ओके, एंड दिस इज हाउ यू कैन यूज इट। तो ऊपर आपने देखा है कि दिस इज द डेफिनेशन ऑफ द स्ट्रक्चर दैट वी हैव। सो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर की डेफिनेशन है, ये दो वेरिएबल्स उसके साथ एसोसिएटेड है, ये एक फंक्शन इसके साथ एसोसिएटेड है, ठीक है? यहाँ से स्ट्रक्चर की डेफिनेशन शुरू होती है और यहाँ पे जाके स्ट्रक्चर की डेफिनेशन खत्म होती है, और इसके बाद मैंने एक इंस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट डिफाइन किया है विच इज सेकेंड, उसको इनिशियलाइज कर दिया। सेकेंड डॉट एक्स का मतलब सेकेंड पॉइंट का एक्स इनिशियलाइज हो जाएगा, सेकेंड पॉइंट का वाई इनिशियलाइज हो जाएगा। और अब अगर मैंने सेकेंड को प्रिंट करना है, तो सेकेंड डॉट प्रिंट कमांड यूज करते हुए आई कैन कॉल दिस फंक्शन विच इज विद इन दिस स्ट्रक्चर। सो रिमेंबर, ये जो प्रिंट फंक्शन है, दिस कैन ओनली बी कॉल्ड थ्रू एन इंस्टेंस ऑफ पॉइंट, ठीक है? किसी इंस्टेंस ऑफ पॉइंट के थ्रू ये कॉल होगा, अदरवाइज ये कॉल नहीं होगा, राइट? थ्रू एन इंस्टेंस ऑफ पॉइंट। तो इंस्टेंस ऑफ पॉइंट हियर इज सेकेंड, तो आप सेकेंड डॉट प्रिंट करेंगे तो ये वाला प्रिंट फंक्शन कॉल होगा जो कि यहाँ पे मैंने डिफाइन किया, राइट? इज दिस क्लियर जी? ओके, ग्रेट। सो लेट्स जी तला सर, लेकिन इस तरह भी तो हमें 50 स्टेटमेंट लिखनी पड़ेंगे कि 100 से 50 पे आ गए हैं, लेकिन फिर भी
बिल्कुल ठीक है, ये स्टेटमेंट्स तो आपको लिखनी पड़ेंगी, लेकिन ये आई मीन लेट्स अज्यूम के अगर आपके पास से नंबर ऑफ वेरिएबल्स मैं बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे मैं वेरिएबल्स 10 वेरिएबल्स कर देता हूँ, तो उस सूरत में नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स कितनी लिखनी पड़ेंगी, और अगर मैं सिर्फ प्रिंट कॉल करता हूँ तो उसमें नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स, सो इस केस में मुझे सिर्फ एक स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी, अदरवाइज मुझे जितने वेरिएबल्स हैं उतनी स्टेटमेंट्स लिखनी पड़ेंगी, तो इट्स डेफिनेटली अ सेविंग हियर, राइट? सो आई एम नॉट सेइंग कि आपने कुछ ना कुछ तो लिखना है ना, कम से कम एक लाइन तो लिखेंगे ना प्रिंट करने के लिए, तो आपको एक लाइन ही चाहिए. आप ऐसा प्रिंट, आप हाँ प्रिंट स्टेटमेंट आप अगर करना चाहें, आप अगर ये कह रहे हैं कि जी तमाम इसके इंस्टेंसेस को एक ही दफा वो प्रिंट कर दे, तो वो जो है ना दैट वुड बी आई थिंक नॉट रियली, आई मीन फ्रॉम द यूटिलिटी पर्सपेक्टिव उसकी यूटिलिटी को इतनी ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि आप फर्ज करें आपने सेकंड को अपडेट किया है, एक इंस्टेंस को आपने अपडेट कर दिया, और जिसको आपने अपडेट किया आप उसी को प्रिंट करवाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उस सूरत में आपको सिर्फ अगर फर्ज करें 10 डिफरेंट वेरिएबल्स हैं उसके साथ एसोसिएटेड, तो 10 स्टेटमेंट्स लिखने के बजाय एक ही स्टेटमेंट आप लिखेंगे, ठीक है, तो वो जो 100 वाली एग्जांपल थी वो तो दैट वाज द अल्टीमेट केस ना, जिसमें आपने सबको प्रिंट करना है, अगर आपने सबको प्रिंट करवाना है तो आप यू कैन ऑब्वियसली डू इट इन अ डिफरेंट वे, लेकिन इससे भी आपको अच्छी खासी सेविंग मिल जाती है. सो कमिंग बैक टू दिस पॉइंट, व्हाट विल बी the outcome will be that x and y will be displayed. So initialization of अच्छा अब यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे जैसे हमने प्रिंट के साथ, ये एक और भी मसला है ना, कि जैसी आपने इंस्टेंस को, जैसी आपने किसी इंस्टेंस ऑफ द ऑब्जेक्ट को डिफाइन किया आपने, तो एज ए टोल्ड यू अर्लियर कि अगर आप उसको इनिशलाइज नहीं करेंगे तो उसमें जंक वैल्यू आ जाएगी. Let me just see if I can. Okay. Right. Okay. So let me just show you. I'll share another screen here. Okay. I hope you can see this. Right. So this is a small program जो के हमने इसके अंदर लिखा है. I mean इसको सिर्फ आप ये देखें यहाँ पे. मैंने फर्स्ट और सेकंड जो है वो उसको इंस्टेंसेस जनरेट किए हैं ऑफ पॉइंट, और इसमें प्रिंट स्टेटमेंट भी है, और इसके इनिशियलाइजेशन को मैंने ब्लॉक कर दिया और सिर्फ डायरेक्टली प्रिंट किया है. अब जब मैंने उसको प्रिंट किया तो यहाँ पे यू कैन सी कि देयर आर सम जंक वैल्यूज दैट हैव कम अप, राइट? सो So you can see this thing is there a okay so you can see ki yahan pe agar main usko initialize nahi karta to mere paas junk values aa jati hain, aur agar main yahan pe usko initialize kar dun to fir obviously junk values nahi aayengi, फिर उसमें जो है वो उसमें फिर जंक वैल्यूज नहीं आएंगी. अब इसमें देखें कि फर्स्ट को मैंने इनिशियलाइज नहीं किया था तो उसमें जंक वैल्यू आ गई, और सेकंड को मैंने इनिशियलाइज किया तो उसमें ऑब्वियसली उसकी जो एक्चुअल वैल्यू है वही आई जो मैंने जिससे इनिशियलाइज किया. अब फर्ज करें फर्स्ट को मैं विदाउट इनिशियलाइजिंग आगे कहीं यूज कर लेता हूं तो वो तो जंक वैल्यू. फर्ज करें मैंने स्क्वायर रूट ही निकालना है या फर्ज करें डिस्टेंस फ्रॉम दी ओरिजिन ही निकालना है मैंने, और फर्स्ट को मैं इनिशियलाइज करना भूल गया हूं,
तो वो डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन इन जंक वैल्यूज का निकाल देगा, ठीक है। तो दैट्स व्हाई इनिशियलाइजेशन इज इम्पॉर्टेंट, और इनिशियलाइजेशन में भी आप फिर वही प्रॉब्लम आएगी जो कि पहले आ रही थी। वो प्रॉब्लम क्या थी कि अगर मैंने इनिशियलाइज करना है तो हर वेरिएबल को अलग से मुझे इनिशियलाइज करना पड़ेगा। जी, सो अजबा, जस्ट ट्राइंग टू आंसर योर क्वेश्चन कि अगर आपने हर दफा इनिशियलाइज करना है तो स्ट्रक्ट को करने की जरूरत क्या है। तो इसी के लिए अब हम सोच रहे हैं कि इसका क्या हल निकाला जा सकता है। ओके, सो ओके, सो यहाँ पे द सेम प्रॉब्लम जो कि पहले प्रॉब्लम हमने कहा बताई थी कि प्रिंट के लिए आपको हर वेरिएबल को प्रिंट करने के लिए आपने एक प्रिंट फंक्शन डिफाइन कर दिया, राइट। तो क्या मैं इनिशियलाइज करने के लिए एक फंक्शन डिफाइन नहीं कर सकता जो कि जब भी मैं किसी ऑब्जेक्ट का एक इंस्टेंस डिफाइन करूं तो वो ऑटोमेटिकली उसे इनिशियलाइज कर विद सम डिफॉल्ट वैल्यू, ताकि उसमें जंक वैल्यू ना आए। फॉर एग्जाम्पल, मैं 0 0 से हमेशा इनिशियलाइज कर देता हूँ, देन लेटर ऑन इन माय प्रोग्राम आई कैन ओवरराइट दैट, ठीक। सो एक तो पॉइंट ये है कि एक डिफॉल्ट वैल्यू से मैं इनिशियलाइज कर देता हूँ, और एक ऐसा फंक्शन मैं लिख देता हूँ जो कि डिफॉल्ट वैल्यू से हमेशा इंस्टेंसेस को इनिशियलाइज कर दे, और वो डिफॉल्ट वैल्यू लेट से 0 0। एक तो ये है, और दूसरा ये है कि वो जब मैं इंस्टेंस डिफाइन करूँ उसी वक्त मैं डिफाइन ये भी कर दूँ कि इस इंस्टेंस को किन वैल्यू से इनिशियलाइज करना है, ठीक है। ठीक है, ओके, ओके जी नाइमा, आई डू दिस फ्रॉम नेक्स्ट टाइम, मैं इसको अपलोड कर दूँ। सुलेमान ने और असद ने जो बात की है वो एग्जैक्टली वही बात है जो कि हम करने जा रहे हैं। हम ये करने जा रहे हैं कि हम इनिशियलाइजेशन के लिए भी एक वेरिएबल डिफाइन, एक फंक्शन डिफाइन करने जा रहे हैं कि, और उस फंक्शन को भी हम इस स्ट्रक्ट का हिस्सा बना देंगे, इस ऑब्जेक्ट का हिस्सा बना देंगे, जैसे प्रिंट को इसका हिस्सा बनाया, ताकि जब भी मैं पॉइंट का कोई इंस्टेंस जनरेट करता हूँ, जब भी पॉइंट का इंस्टेंस जनरेट करता हूँ वो ऑटोमेटिकली, नाउ दिस इज इम्पॉर्टेंट, उसके लिए मुझे कोई एक्सप्लिसिट कॉल ना करनी पड़े उस फंक्शन के लिए। जब भी मैं उसका इंस्टेंस डिफाइन करूं, जैसे मैंने यहाँ पे पॉइंट सेकंड लिखा है, जब भी मैं उसका इंस्टेंस डिफाइन करूं, पॉइंट सेकंड, पॉइंट थर्ड, पॉइंट फर्स्ट, जब भी मैं इंस्टेंस डिफाइन करूं तो वो ऑटोमेटिकली इनिशियलाइज भी कर दे। यहाँ पे फंक्शन से इसका डिफरेंस आ जाता है, फंक्शन को आपको कॉल करना पड़ेगा चाहे वो ऑब्जेक्ट के अंदर है या नहीं, ऑब्जेक्ट के अंदर है। लेकिन अब जो हम फंक्शन लिखने जा रहे हैं उसको आपको हर दफा कॉल करने की जरूरत नहीं होगी, वो ऑटोमेटिकली कॉल होगा जब भी मैं पॉइंट का कोई इंस्टेंस जनरेट करता हूँ, राइट। Such type of function, I mean, I'm calling it a function. In fact, it's a different name is given to this type of say execution, and that name is what you call as constructor. Constructor का मतलब ये है, constructor का मतलब ये है कि it would automatically construct or initialize the instances. Any instance that you define with either the default value or a given value, ठीक है, आप उसको default value से भी कर सकते हैं और given value से भी कर सकते हैं। अच्छा, पहले हम ये देखेंगे कि default value से कैसे करें, ठीक है। The first thing that we'll see is कि default value से क्या करना है। अब आपने struct के अंदर, इसके अंदर आपने एक और फंक्शन टाइप चीज डिफाइन करनी है, विच वुड ऑटोमेटिकली बी कॉल्ड व्हेन एवर एन इंस्टेंस ऑफ दिस ऑब्जेक्ट इज डिफाइंड, ठीक है जी। सो लेट्स सी कि वो कैसे होगा। ओके, दिस इज हाउ यू डिफाइन
a constructor or an auto call function. This function would automatically be called, will automatically be called. जब भी आप पॉइंट का कोई इंस्टेंस डिफाइन करेंगे इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज है वो दिस नेम ऑफ दिस फंक्शन है. द नेम ऑफ दिस फंक्शन इज सेम एज द नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट दैट यू हैव डिफाइंड. इस केस में हमने ऑब्जेक्ट क्या डिफाइन किया था, ऑब्जेक्ट हमने पॉइंट डिफाइन किया था और इस फंक्शन का नाम भी हमने पॉइंट रखा है. राइट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. और इसके अंदर हमने क्या किया है, एक्स को इनिशियलाइज कर दिया और वाई को इनिशियलाइज कर दिया विद सम डिफॉल्ट वैल्यू. तो अब जब भी मैं उसको इनिशियलाइज करूंगा, इंस्टेंस जनरेट करूंगा पॉइंट का, तो वो जो भी इंस्टेंस मैं डिफाइन करूंगा उस इंस्टेंस के एक्स और वाई में ऑटोमेटिकली वाई वैल्यू पड़ी होगी, एक्स की वैल्यू जीरो और वाई की वैल्यू जीरो पड़ी. ठीक है, एंड आई कैन मेक इट पार्ट ऑफ द कंप्लीट स्ट्रक्चर. सो कमिंग बैक टू दिस, सर मेरा एक क्वेश्चन है. जी जी बताएं सर, पिछली स्लाइड पर जा सकते हैं आप? ओके, इससे भी पिछली बार. जी सर, इसमें आपने नीचे यहाँ पे पॉइंट सेकंड लिख के उसको जो सेकंड डॉट एक्स को वैल्यू साइन किया, सेकंड डॉट वाई को वैल्यू साइन किया और फिर नीचे सेकंड डॉट प्रिंट किया, तो सर ये तब भी ये जो है गार्बेज वैल्यूज देगा कि तब सही वैल्यूज देगा? नहीं नहीं, इस केस में तो गार्बेज नहीं आएगा ना. अगर गार्बेज था भी जब आपने उसे क्रिएट किया है तो ओवरराइट कर दिया ना आपने सेकंड डॉट एक्स करके. अच्छा जी, तो सेकंड डॉट एक्स में 2 की वैल्यू पड़ी होगी और सेकंड डॉट वाई में 9 की वैल्यू पड़ी होगी. अब ये 2 और 9 प्रिंट कर रहा हूं. अब ये गार्बेज सर जी. दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि अभी जो आपने कंस्ट्रक्टर हमने यूज, जो आपने भी बताया, वो यूज करके x की वैल्यू 0 और y की वैल्यू 0 है जी. तो सर अब ऑब्वियसली हर इंस्टेंस में x की वैल्यू 0 नहीं होगी, y की वैल्यू 0 नहीं होगी, तो फिर इसको हमें एक एक करके चेंज करना पड़ेगा. आप ओवरराइट कर सकते हैं इन वैल्यूज को, ये होगी डिफॉल्ट वैल्यूज. ठीक है, अब इसमें जंक वैल्यूज नहीं पड़ी होंगी, अब इसमें ये डिफॉल्ट वैल्यूज पड़ी होंगी. जैसे आप प्रोग्रामिंग में करते हैं ना, जब भी वेरिएबल डिफाइन करते हैं तो जनरली आप उसको इनिशियलाइज जीरो से करते हैं. ठीक है, बाय डिफॉल्ट. तो ये डिफॉल्ट वैल्यूज हैं. ठीक है, अब उसमें जंक वैल्यूज नहीं होंगी, डिफॉल्ट वैल्यूज पड़ी होंगी. ये इसका फायदा है. ठीक है, तो ये प्रोग्राम है, इसमें जो बॉक्स आपको नजर आ रहा है इसके अंदर हमने कंस्ट्रक्टर डिफाइन कर दिया. अच्छा, सारा का क्वेश्चन ये है कि जी, आर स्ट्रक्चर्स एंड ऑब्जेक्ट्स द सेम थिंग? स्ट्रक्चर्स प्राइमरली आर यूज्ड टू डिफाइन ऑब्जेक्ट्स. ठीक है, जैसे स्ट्रक्चर इज अ स्ट्रक्ट, इनफैक्ट स्ट्रक्ट इज अ कीवर्ड दैट इज यूज्ड टू डिफाइन एन ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो इसलिए अगर आप स्ट्रक्ट डॉट एक्स करेंगे तो वो कुछ नहीं आएगा, ऑब्जेक्ट को रेफर करना पड़ेगा. स्ट्रक्ट इज अ कीवर्ड दैट इज बीइंग यूज्ड. व्हाई डू वी इनिशियलाइज इन अ फंक्शन? Why don't we just set int x is equal to 0? अच्छा, वो किसके लिए करेंगे ना? फर्ज करें तैमूर का क्वेश्चन ये है कि int x is equal to 0 अगर आप कर देते हैं तो ऑब्जेक्ट में तो आप कुछ नहीं कर सकते ना. ऑब्जेक्ट डेफिनेशन के वक्त आप उसको थ्रू सम फंक्शन, क्योंकि थ्रू सम फंक्शन करेंगे एंड दैट फंक्शन इज अ कंस्ट्रक्टर, वो उसी वक्त कॉल होगा जब उसका इंस्टेंस बनेगा. रिमेंबर मैंने बताया था कि स्पेसिफिक वैल्यूज आप ऑब्जेक्ट्स को डिफाइन नहीं कर सकते, स्पेसिफिक वैल्यू आप इंस्टेंसेस को डिफाइन कर सकते हैं. तो एक्स की स्पेसिफिक वैल्यू किसी इंस्टेंस ऑफ पॉइंट के लिए होगी, इंस्टेंस के लिए नहीं होगी, ऑब्जेक्ट के लिए नहीं होगी. राइट, ओके. सो यहाँ पे अब इस प्रोग्राम में तीन हिस्से हैं. ओके, आई विल वेरी क्विकली गो ओवर देम. एक स्ट्रक्ट आपने डिफाइन किया पॉइंट, उसमें ये आपने फीचर्स डिफाइन कर दिया, ये आपने उसका एक फंक्शन उसके साथ एसोसिएटेड डिफाइन कर दिया, और ये आपने एक स्पेशल फंक्शन डिफाइन किया है जिसका नाम जो है वो वही है जो कि आपके स्ट्रक्चर का नाम है, जो स्ट्रक्ट का नाम है, और इसको हम कंस्ट्रक्टर कहते हैं. और ये क्या करेगा, जब भी मैं लेट्स से कोई इंस्टेंस डिफाइन करता हूँ पॉइंट का, जैसे यहाँ पे मैंने पॉइंट थर्ड डिफाइन किया है, तो जैसे मैंने पॉइंट थर्ड डिफाइन किया है तो थर्ड डॉट एक्स और थर्ड डॉट वाई की जो वैल्यूज है उनको जीरो असाइन हो जाएगा ऑटोमेटिकली. अब अगर आप थर्ड डॉट प्रिंट करेंगे तो एक्स भी जीरो होगा और वाई भी जीरो होगा.
कि दिस फंक्शन जो के दिस कंस्ट्रक्टर लेट्स यूज दिस वर्ड कंस्ट्रक्टर नाउ फंक्शन यूज नहीं करते तो ये जो पॉइंट वाला फंक्शन है जो कि हमने डिफाइन किया है दिस इज कॉल्ड कंस्ट्रक्टर तो ये जो कंस्ट्रक्टर है दिस इज डिफाइंड विद इन द डेफिनेशन ऑफ द स्ट्रक्ट ठीक है व्हाई नॉट जस्ट इनिशियलाइज एट द स्टार्ट What do you mean by that? Initialize at the start. मैंने आपको बताया ना ये हम ऑब्जेक्ट डिफाइन कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट के अंदर आप जो यहाँ पे आप नहीं कर सकते यहाँ पे नहीं कर सकते उसकी रीजन ये है कि आगे हम देखेंगे कि आपने हर इंस्टेंस को जो है ना डिफॉल्ट से आप चाहते हैं कि कुछ इंस्टेंसेस डिफॉल्ट से हों और कुछ इंस्टेंसेस में स्पेसिफिक वैल्यूज पड़ी हों ठीक है तो हर इंस्टेंस को आप डिफरेंटली ट्रीट करना चाहते हैं ठीक है तो इस केस के अंदर दिस इज लाइक द वे ऑफ डूइंग इट यहाँ पे आप नहीं कर सकते ठीक है और यहाँ पे करना भी नहीं चाहिए उसको इनफैक्ट कर भी नहीं सकते आप ठीक है तो बेहतर इसका जो बेस्ट वे है वो ये है कि आप कंस्ट्रक्टर के थ्रू इसको करते हैं ठीक है जी तो अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूं तो यू विल सी कि आपके पास जो थर्ड में थर्ड के एक्स में और थर्ड के वाई में जो वैल्यूज पड़ी हुई हैं वो जीरो जीरो आ गई जी असद का क्वेश्चन ये है कि जी हाँ ठीक है तो जवाद हैज ऑलरेडी आंसर्ड दिस कि ये जरूरी है कि जो कंस्ट्रक्टर की जो नाम है दैट इज सेम एज द नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट सर अगर हम इंटीजर एक्स और इंटीजर वाई को शुरू में अगर हम जीरो डिक्लेयर करते हैं नहीं वो नहीं कर सकते इनिशियलाइज नहीं वो नहीं कर सकते सर इन केस अगर वो हो जाए तो वो ओवरराइट नहीं हो सकता आप करके देखिए आई मीन जस्ट राइट इट डाउन एंड फाइंड आउट कि क्या होता है ठीक है तो वो आप उस सूरत में क्योंकि देखें ऑब्जेक्ट रिमेम्बर दिस थिंग ऑब्जेक्ट को आपने इनिशियलाइज नहीं करना ऑब्जेक्ट के इंस्टेंस को इनिशियलाइज करना है ठीक है ना आपने अ ग्रुप ऑफ ह्यूमंस को आप कैसे इनिशियलाइज करेंगे आपने उस ह्यूमन किसी एक बंदे को आप नाम दे सकते हैं ना किसी एक बंदे की एज बता सकते हैं आप ग्रुप की एज ग्रुप का नाम तो नहीं बता सकते ना ग्रुप के अंदर तो उसको ऑलरेडी आपने एक नाम दे दिया विच इज Let's say point. The point would represent the group of all the points. ठीक है That can be defined in 2D. अब उसमें मैं group को initialize किसी एक value से नहीं कर सकता हाँ group के हर instance को जो है ना एक value से initialize कर सकता हूँ और ये constructor का यही मकसद है कि group के जितने भी instance आप define करेंगे तमाम के तमाम zero से initialize हो रहे हैं इस case के अंदर ठीक है जी अच्छा आपका क्या क्वेश्चन है जी जिमा सर आपने अभी इधर जो पॉइंट का वो फंक्शन है वो बाद में डिफाइन किया हुआ है वॉइड के बाद जी जी अभी तो उसमें पहले ही जंक वैल्यूज पड़ी होंगी तो वो तो बाद में इनिशियलाइज हो रहा है तो जब आप प्रिंट करेंगे वो जंक वैल्यूज ही प्रिंट हो जाएंगे नहीं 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 ऐसा नहीं है ये स्ट्रक्चर की डेफिनेशन के अंदर आप डिफाइन कर रहे हैं ना तो डेफिनेशन तो ऊपर आएगी ना डेफिनेशन पहले आएगी और इंस्टेंस बाद में आप डिफाइन करते हैं तो जी इंस्टेंस बाद में आ रहा है यहाँ पे जंक वैल्यूज जो हैं वो यहाँ पे जंक वैल्यू नहीं आएगी अब ठीक है क्योंकि आपने पहले स्ट्रक्चर डिफाइन करना है फिर उसका इंस्टेंस पहले आपने ऑब्जेक्ट डिफाइन करना है और फिर उस ऑब्जेक्ट का इंस्टेंस डिफाइन करना है अगर उलट करेंगे तो इट वुड से पॉइंट को वो रिकग्नाइज नहीं कर रहा तो पहले पॉइंट को डिफाइन करना पड़ेगा ना तो पहले ये सारा स्ट्रक्चर आएगा ठीक है और उसके बाद ये पॉइंट आएगा ठीक है ये सीक्वेंस इसमें इंपॉर्टेंट है अच्छा अब एक क्वेश्चन ये था कि विद इन दिस स्ट्रक्चर इफ आई हैव करेक्टली अंडरस्टूड कि विद इन दिस स्ट्रक्ट या विद इन दिस पॉइंट डेफिनेशन क्या ये पॉइंट वॉइड से ऊपर आ सकता है प्रिंट से ऊपर आ सकता है या नहीं आ सकता यस ये आप किसी भी जगह डिफाइन कर सकते हैं लेकिन वेरिएबल डिक्लेरेशन के बाद एक्स और वाई को डिक्लेयर करने के बाद आप उसको किसी जगह पे भी डिफाइन कर सकते हैं कंस्ट्रक्टर्स को राइट ओके
सो आई होप दिस इज क्लियर. तो ये दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग इन C++ द कॉन्सेप्ट ऑफ अ कंस्ट्रक्टर. अच्छा, यहाँ पे हमने कंस्ट्रक्टर डिफाइन किया है और वो कंस्ट्रक्टर क्या कर रहे हैं, कंस्ट्रक्टर कोई भी इंस्टेंस आप डिफाइन करेंगे ना पॉइंट का, उसके x को जीरो कर देगा और y को जीरो कर देगा. ठीक है जी. अब यू माइट लाइक टू इनिशियलाइज सम पॉइंट्स. ओके, दिस इज द लास्ट पॉइंट बिफोर वी लीव फॉर टुडे. यू माइट रिक्वायर सम ऑफ द पॉइंट्स टू बी इनिशियलाइज्ड बाय सम स्पेसिफिक वैल्यूज. आप हर दफा डिफॉल्ट वैल्यू से उसको इनिशियलाइज नहीं करना चाहते. फॉर एग्जाम्पल, आप चाहते हैं कि कुछ पॉइंट ऐसे हों जो कि जीरो जीरो से इनिशियलाइज ना हो, किसी और वैल्यू से इनिशियलाइज हो. ठीक है जी. तो उस केस के लिए आप ये डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर यूज नहीं करेंगे. यू विल नॉट यूज दिस डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर. यू विल मॉडिफाई दिस और यू विल एड अनदर कंस्ट्रक्टर विच इज कॉल्ड पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर. पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर का मतलब सिंपल ये है कि उस केस के अंदर आप क्या डिफाइन करेंगे. उस केस के अंदर आप ये पॉइंट के आगे ये जो ब्रैकेट्स हैं, इन ब्रैकेट्स के अंदर आप आर्ग्यूमेंट्स पास करेंगे. ठीक है. और फिर उन आर्ग्यूमेंट्स को आप यूज करेंगे फॉर इनिशियलाइजेशन. आई विल जस्ट शो यू कि ये कैसे होगा. बट द थिंग हियर इज कि आप अपनी एक डिफॉल्ट वैल्यू से भी इनिशियलाइज कर सकते हैं या इसके अलावा भी किसी और वैल्यू से इनिशियलाइज कर सकते हैं, और वो वैल्यू आप डिफाइन कर सकते हैं कि आपने किस वैल्यू से इनिशियलाइज करना. उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर डिफाइन करना पड़ेगा. अभी ये जो कंस्ट्रक्टर आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, दिस इज अ नॉन पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर. पैरामीटराइज्ड का मतलब इसमें कोई पैरामीटर्स पास नहीं कर रहे, और नॉन पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर का मतलब यह है कि इसमें कोई पैरामीटर्स पास नहीं हो रहे. सो पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर्स में कुछ पैरामीटर्स आप पास करेंगे, वो वैल्यूज आप पास ऑन करेंगे टू द कंस्ट्रक्टर जिससे आप उसे इनिशियलाइज करना चाह रहे हैं. ठीक है. अच्छा, तो वो पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर जो है वो हम प्रॉब्ली नेक्स्ट टाइम करेंगे. और जो ईशा का क्वेश्चन है कि वुड दिस कॉज ओवरलोडिंग, यस दिस वुड कॉज ओवरलोडिंग, क्योंकि दोनों केसेस के अंदर जो फंक्शन का या जो कंस्ट्रक्टर का नाम है वो पॉइंट ही रहेगा. ठीक है, दोनों केसेस के अंदर कंस्ट्रक्टर का जो नाम है वो पॉइंट ही रहेगा. एक केस में आप कोई आर्गुमेंट पास नहीं कर रहे और दूसरे केस में आप कुछ आर्गुमेंट्स पास कर रहे होंगे, तो वहां से डिस्टिंक्शन होगी कि आपने कौन सा कंस्ट्रक्टर कॉल करना है, विदाउट आर्गुमेंट्स वाला या विद आर्गुमेंट्स वाला. ठीक है. So, here is an example. And this is the last thing before we'll do here. आपको ये नीचे वाला बॉक्स नजर आ रहा होगा. नीचे वाला बॉक्स क्या कर रहा है, नीचे वाला बॉक्स ये कर रहा है. अच्छा, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन शायद होगी, तो मे बी वील डिस्कस इट नेक्स्ट टाइम. ठीक है, इसमें फर्स्ट और सेकेंड में यूज कर रहा हूँ. आई शुड बेटर चेंज द नेम्स हेयर ताकि आप कन्फ्यूज इंस्टेंस के साथ उसे कन्फ्यूज ना कर दें. ठीक है. So I'll just do it in a better way and I'll upload the slides. लेकिन आप उस चीज को भूल के सिर्फ इसके ऊपर फोकस करें यहाँ पे. सो दिस इज पॉइंट, फोर्थ पॉइंट आपने डिफाइन किया विद एन आर्ग्यूमेंट 2,3. अब फोर्थ जो है वो इनिशियलाइज होगा, उसका फोर्थ का x और y इनिशियलाइज हो जाएगा विद 2 and 3 respectively. और थर्ड में आपने पैरामीटर, थर्ड में आपने एक्सप्लिसिट कॉल टू द कंस्ट्रक्टर नहीं है, ये पॉइंट थर्ड ही लिखा है, कंस्ट्रक्टर को एक्सप्लिसिटली कॉल नहीं किया. यहाँ पे वो 0,0 से इनिशियलाइज होगा थर्ड, और यहाँ पे एक्सप्लिसिट कॉल टू द कंस्ट्रक्टर है बाय एडिंग दीज आर्ग्यूमेंट्स. ठीक है. एंड वील डिस्कस दिस इन डिटेल, आई डोंट वॉन्ट टू लाइक कन्फ्यूज यू हेयर. तो अभी आप सिर्फ इसको यहाँ तक ही सवर करें कि डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कैसे होता है. नेक्स्ट टाइम वील मूव ऑन टू द parameterized constructor. So before I end this session, let's answer some of the questions jo ke yahan pe aaye the. Is there a way of including instances name in the print function so that it is displayed? Acha, jo Memuna aapka jo question hai na ki instance name aapne first dot
प्रिंट आपने जो किया है ना, अच्छा दिस वुड बी डन, दिस कैन बी डन, लेकिन स्पेसिफिक इंस्टेंस इन आउटपुट व्हेन वी कॉल द फंक्शन विद दैट इंस्टेंस, फॉर एग्जांपल इफ वी कॉल फर्स्ट डॉट प्रिंट आउटपुट वुड बी वे ऑफ इंक्लूडिंग इंस्टेंस नेम इन द प्रिंट. अच्छा instant name in the print, I actually couldn't understand this question. If you could say it again to probably then I'll be in a better position to answer. Abhi bhi to hum aise call kar rahe hain na first dot print ko, to first dot print kar rahe hain, lekin print is defined within the struct. Acha Zema ka question ye tha ki parameterized construction to be defined. To be defined, the non-parameterized one also has to be defined primarily. अच्छा दोनों को आपको define करना पड़ता है. जैसे your structure parameterized हो या non-parameterized हो या default हो, दोनों को आपको object definition के अंदर define करना पड़ेगा. So the constructor is called. जी. सर अगर हमने parameterized वाला कर दिया define, तो फिर जो simple वाला है जिसपे zero zero हो रहा है, वो उसकी भी ज़रूरत फिर भी है. हाँ जी उसकी ज़रूरत फिर भी है. उसकी ज़रूरत फिर भी है क्योंकि कुछ को आप जो है वो चाहेंगे कि जीरो जीरो से इनिशियलाइज हो और कुछ को आप चाहेंगे कि आपकी गिवन वैल्यू से इनिशियलाइज हो. ठीक है ना. तो जस्ट टू कीप दैट कि अगर आप पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर कॉल करने की बजाय दूसरा कंस्ट्रक्टर कॉल यानी भूल जाते हैं कंस्ट्रक्टर कॉल करना लिखना, तो फिर भी डिफॉल्ट वैल्यूज उधर आ जाए, तो इसलिए वो जरूरी है. अगर आप नहीं करेंगे तो उसमें जंक वैल्यूज आ जाएंगे जब भी आप इनिशियलाइज करेंगे. So the constructor is called when we declare an instance. Yes, the constructor is called when you declare an instance. ठीक है, ये default constructor होगा. Default constructor जिसमें आपने zero zero values initialize करनी है या कोई default values initialize करनी है. Okay, generally you don't do that. ठीक है जी, generally ऐसा नहीं, you don't do this कि आप उसके अंदर कुछ और लिखेंगे, आप सिर्फ initialization करते हैं. जी माय क्वेश्चन बेसिकली वाज कि अगर व्हेन वी डिक्लेयर एन इंस्टेंस ऑफ अ पॉइंट, फॉर इंस्टेंस हमने पॉइंट फर्स्ट किया है एंड देन वी कॉल द प्रिंट फंक्शन फर्स्ट डॉट प्रिंट, इज देयर अ वे कि जिसका हमने जिस इंस्टेंस का प्रिंट फंक्शन कॉल किया है हमारा जो आउटपुट है उसमें वो ये भी शो कर दे कि फर्स्ट आपका इंस्टेंस प्रिंट और एज इन वो फर्स्ट लिख के पहले और फिर एक्स और वाई की. हाँ ये आप कर सकते हैं. हाँ बिल्कुल ये कर सकते हैं. उसके लिए आपको प्रिंट फंक्शन के अंदर यू विल हैव टू लाइक यू कैन राइट डाउन दैट. ठीक है वो सी आउट स्टेटमेंट्स कुछ लिखनी पड़ेंगी आपको, वो आप उसमें लिख दें. ठीक है तो वो उसी को वो देख लेगा और उसी को वो प्रिंट कर देगा. दैट कैन बी डन. ठीक है दैट कैन बी डन. लेकिन आप जब when you are writing down a program, let's say आप first dot print कर रहे हैं, तो when you call this उसके साथ you can always write down a C out statement saying के printing the values of instance one or instance first. ठीक है, so that can easily be done in this way. ठीक है, तो उसमें मेरा ख्याल है कि कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है. You can do this. अच्छा जी, और क्या था? अगर हमने आपने कहा था constructor is called when we initialize the instance, right? तो जो non-parameterized constructors होते हैं तो call हो जाएंगे. ठीक है, जिनमें parameters pass करते हैं, अगर हमने parameters मतलब के call उसके अंदर pass ही नहीं किए तो constructor पे कैसे call हो जाएगा? अच्छा, अगर parameters pass नहीं करते ना तो वो default constructor जो है ना वो call होगा. अगर आप parameters pass करेंगे तो तभी पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर पास होगा. ठीक है ना, अदरवाइज पैरामीटराइज्ड कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं होगा. फर्ज करें जैसे मैंने वो फोर्थ वाला एग्जांपल दिया था ना, पॉइंट फोर्थ और ब्रैकेट में 2.3 लिख दिया, तो अगर आप मैं 2.3 ब्रैकेट में नहीं लिखता तो उस सूरत में सिंपल लिखता हूँ पॉइंट फोर्थ और एम्प्टी ब्रैकेट्स अगर आ जाते हैं तो उस सूरत में डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कॉल होगा हमेशा. Point fourth के आगे empty brackets क्यों आएंगे? नीचे आपने जैसे point third लिखा है उसके आगे तो नहीं है. Point third के आगे, अच्छा हाँ उसके आगे उसके उसके लिए जरूरी नहीं है. ठीक है, you are right. Empty brackets. Point third अगर हम सिर्फ point third लिखते हैं तो default constructor call होगा. बिल्कुल.
लेकिन अगर मैं पॉइंट फोर्थ तो वैसे भी पहले लिखना होता है पॉइंट फोर्थ और फिर नीचे फोर्थ को नहीं कॉल करना होता फोर्थ डॉट प्रिंट और फिर हम पैरामीटर्स पास करते हैं तो दोनों केसेस में वैसे ही डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कॉल होगा ना पैरामीटराइज्ड में आई हैव टू चेक दिस आउट मेरा ख्याल है कि पैरामीटराइज्ड अगर आप कर रहे होंगे तो फिर शायद उसमें नहीं होगा पैरामीटराइज्ड वाले में तो फिर पैरामीटराइज्ड वाले ही होगा ना फिर तो डिफॉल्ट क्योंकि अगर पॉइंट फोर्थ इज द लाइन जिसकी वजह से वो डिफॉल्ट इंस्टेंस कॉल डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कॉल होता है तो पॉइंट फोर्थ तो हम उसमें भी लिख रहे हैं So let's just finish this discussion today. Or agar isme koi question ho, you can write down an email to me and I'll try to answer that question. Next time hum iski parameterized version isko zara detail se dekhenge is cheez ko. Theek hai ji? Okay. Okay ji. Thank you.